स्वामी जी, अक्सर देखने को मिलता है कि जिनको थायराइड की परेशानी है उन्हें सांस की भी परेशानी शुरू हो जाती है। तो लंग्स को हेल्दी बनाए रखने के भी आप उपाय बता दें, प्राणायाम करवा दें जो फेफड़ों को फौलादी बनाएंगे। तो देखो, ये बात आपने एकदम सही कही कि थायराइड का असर जो है फेफड़ों तक भी पहुंचता है। तो एक तो नस से किया करें, सरसों के तेल से, अणु तेल से, और जो नाजुक प्रकृति है बादाम रोगन से या गाय के घी से नाक में डालें। कभी ज़िंदगी में स्नोरिंग, स्लीप एपनिया, फिर थायराइड की प्रॉब्लम, फिर गांठी हो जाती है, गांठों से बचना है ना, तो एक रेडीमेड उपाय बता देता हूँ। ये जो कर्क्यूमिन गोल्ड है ना, इसकी वैसे तो सिस्टोग्रेट, काचनार, गणवटी, वृद्धि बाधिकावटी बहुत कुछ देते हैं। तो ये जिनको गले में गांठें हो जाती है वो तो ये किया करे। देखो, ये बहुत ही 2 गोली इसकी सुबह खा लें। वैसे सीधा हल्दी खाना बड़ा मुश्किल है, आज हम एक काढ़ा भी बताने वाले हैं। तो 2 गोली खा ले तो गले में या पूरी बॉडी में कहीं पर भी आजकल गांठें हो जाते हैं तो बड़े लोग चिंतित हो जाते हैं। कल भी एक भाई मेरे से बड़ा परेशान होकर पूछ रहा है, जी क्या करें, गांठ हो गई शरीर भर में। कहा ऐसे लाइपोमा, चिंता मत करो। बोले जी इसको कोई कहते हैं वाइप से करा लो, क्या कहते हैं। तो गले में भी बहुतों की गांठ हो जाती है। तो सब सिस्टोग्रेट 2-2 गोली या 4-4 गोली लौकी के जूस से ले ले, और कर्क्यूमिन ये भी 2-2, 4-4 गोली ले ले। 1 से 2 महीने में सारी गांठ भी गायब हो जाएंगी। जहाँ तक कफ कोल्ड की बात है और प्राणायाम की बात है, नशे करें, भस्त्रिका करें, ये तो रोज की दिनचर्या है। लोग इंडिया टीवी लगाते ही शुरुआत यहीं से करते हैं। अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार भस्त्रिका कीजिए, कपालभाति कीजिए। खाली पेट स्वासारी 2-2 गोली, खाने के बाद 2 से 4 गोली ब्रोनकोम ले लीजिए। 1 से 2 सप्ताह में कितने भयंकर कफ रोग हो, सार्कोइडोसिस, लंग फाइब्रोसिस, पुराने से पुनः दमा, जिससे दम निकला जा रहा वो भी एकदम ठीक हो जाता है। बताओ, बात तो छोटी सी है लेकिन एकदम ठीक हो जाएगा। और ये उज्जाई गले और थायराइड के लिए, दोनों के लिए बहुत अच्छा होता है। गले से साउंड करते हुए अंदर भरते समय आवाज करना है, और होल्ड करना है 10-20 सेकेंड, और फिर दाएं को बंद करके बाएं से छोड़ना। कुछ लोग उल्टा करते हैं, ये बाहर छोड़ने वाला है, अंदर भरने वाले से लाभ हो गया उज्जाई। फिर थायराइड में सूर्य भेदी प्राणायाम बड़ा लाभ करता है। बीपी हो, एसिडिटी बढ़ी हुई हो, माथे में दर्द हो, चित्त शांत रहता हो तो चंद्र भेदी, और ये सूर्य भेदी। चंद्र भेदी बाएं से होगा, ये ईड़ा है, ये पिंगला है, ये चंद्र, ये सूर्य है। दाएं से सांस लिया, अंदर होल्ड करके रखा, बाएं से छोड़ दिया। ये बड़ा जबरदस्त। स्वामी जी, प्राणायाम का सेशन और लोग करते रहेंगे। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।